दक्ष न्यूज सामान्यांच्या हक्कासाठी नेहमी दक्ष रविवारी रात्रीच्या सुमारास वीरांगणा रणरागिणी नेहा नेहादिदी पटेल यांच्या माध्यमातून व गुरुवर्य संजय शर्मा यांच्यासमवेत नंदुरबार जायखेडा व नामपूर येथील प्राणीन फाउंडेशनच्या कार्यकर्त्यांना नवापूर येथून मालेगावकडे रात्रीच्या सुमारास चोरीच्या गोवंशांची अतिशय निर्दयपणे वाहतूक करणारे सहा टायर वाहन पकडण्यात यश आले आहे तारीख 11 8 2024 वार रविवार ज्ञानिम फाउंडेशन संस्थापक प्रेरणागिनी विलांगना नेहाबेन पटेल इनके माध्यम से और गुरुवार संजय जी काका शर्मा इनके आशीर्वाद से ये जो गाड़ी देख रहे भाइयों छटाएर ये नवापुर से भरी गई थी और इसमें सब देसी माले गिरगो माता है जो कत्ल के उद्देश्य मालेगांव जा रही थी आखिरकार गौ सत्यबंदी का कायदा होते हुए भी ये लोग गुजरात बॉर्डर से महाराष्ट्र बॉर्डर पे पैदल गोश लेके आते हैं फिर खाने के लिए नौपुर पे से गाड़ी भरी गई थी पर आखिरकार हमारे प्राणीन फाउंडेशन के जाबाज गोरक्षक नंदुरबार के भूषण भैया और उनके सहयोगी साथ साथ में हमारे ज्येष्ठ गोरक्षक उमेश भैया रमेश भैया और हमारे राजन भैया सभी कार्यकर्ताओं ने जान की बाजी लगाकर नवापुर से गाड़ी के पीछे हमारे नवापुर के प्राणीन फाउंडेशन के गौतम करके हमारा दोस्त है जो गाड़ी के पीछे था और आखिरकार गाड़ी कुसुम्बा और मालेगांव पे चौगा ग्राम में पकड़ने में कामयाबी हासिल हुई अभी श्रावण मास चालू है श्रावण मास का दूसरा सप्ताह है अपने श्रावण मास के पवित्र सप्ताह पे ये लोग गौ माता की कितनी बुरी तरह कत्ल करते हैं वाहन असून ज्यामध्ये एकोणवीस गाई होत्या तर दोन गायींचा दुर्दैवाने मृत्यू झाला असून सतरा गाई पाळण्यासाठी डोंगळ येथील मुरली गोशाळेत रवाना करण्यात आले असून नेर पोलीस ठाण्यात सदर घटनेचा गुन्हा नोंद करण्याची प्रक्रिया सुरू आहे पल्लवी भावसार दक्ष न्यूज नंदुरबार